तो मैंने लाई है स्लाइम ग्लिटर ग्लू सेट मिस्टर DIY से, और आप इसके इंस्ट्रक्शंस पढ़ सकते हो। मैंने ये बहुत सस्ते में परचेस किया है, देख सकते हो आप, कितना क्यूट है ना। तो ये मुझे 230 का बहुत कम प्राइस में स्लाइम ग्लिटर मिला है। तो हम इसे पहले इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेते हैं, फिर देन हम इसे फॉलो करेंगे। देख लो कितने अच्छे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। अब हम करेंगे इसे कट, जो कि बहुत इजी तो नहीं है लेकिन थोड़ा हार्ड लगता है। ये अभी भी कुछ कटा नहीं है। फाइनली कट गया। वाओ, ये देखो, 2 इंग्रेडिएंट्स ही मिले हमें, तो हमें अभी बाउल लाना पड़ेगा एंड स्पून। तो गाइस मैंने स्पून और बाउल ले लिया है। अभी हमें इसे बनाना है। पहले हम ग्लू लेंगे, जो कि हम खोल रहे हैं। यहाँ से बंद होता है इसलिए हमने खोल दिए हैं। तो हमने इसे खोल दिया है। अभी हम डालेंगे इसके अंदर, जो कि थोड़ा देर लग रहा है, बस इतना ही लेंगे बिकॉज ख़त्म ना हो जाए। तो हम इसको बंद कर देंगे। अब हम लेंगे फेविकॉल। ओ माय गॉड, गलती से होगा गाइस। तो फिर हम इसे खोलते हैं। यहाँ पर भी इसका बंद होगा, पता है मुझे, सब पता है। और मैंने ये खोल दिया है। अब इसे बंद करना होगा। देन मुझे इसके अंदर थोड़ा सा ग्लू ऐड करना पड़ेगा और हम इसे करेंगे मिक्स मिक्स मिक्स। बहुत छोटू सा स्लाइम बना रही हूँ इस बार मैं। किसने मुझे कमेंट करा था, जिस वजह से मैं बना रही हूँ। वाह, ये बन के तैयार भी हो गया। गाइस मैंने बहुत देर तक मिक्स करा और ये देखो मेरा स्लाइम गोल्डन कलर का है। ये देखो, थोड़ा स्टिकी भी है लेकिन अच्छा है। देखो कितना स्प्रेड हो रहा है। इट इज़ नॉट होममेड, मैंने शॉप से खरीदा है। वाओ, आप भी बना सकते हैं, बस आपको इसे परचेस करना होगा। देखो कितना स्टिकी है और सारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना होगा। ये देखो कितना क्यूट है। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये ग्लिटर ग्लू कैसा लगा, मीन्स ग्लिटर स्लाइम। वाओ, कितना मस्त है। वाओ, यू बाय बाय बाय।